स्प्लेंडर चाहिए? नो इनमें से कोई स्कूटी चाहिए? नो HF डिलक्स, सिटी, रेडियन, पैशन, कोई इनमें से कोई बाइक चाहिए? नो या फिर बुलेट चाहिए? अगर आप भी देख रहे हो बुलेट में, स्टैंडर्ड में, इलेक्ट्रा में, इसके अलावा और भी बहुत सारे व्हीकल देखना चाहते हो तो आप आइए वैलो हब रिठाला। कैश में ले लो, फाइनेंस करवा लो। 2 से 3 हज़ार रुपये की EMI से स्टार्ट हो जाता है। 12, 18, 24, 36 अलग अलग महीनों की EMI बन जाएगी। आपको डाउन पेमेंट अलग अलग गाड़ियों पे अलग अलग डाउन पेमेंट आएगी। ऊपर दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट करिए। मात्र 3 से 3.5 हज़ार रुपये की EMI में आप यहाँ से गाड़ी लेके जा सकते हैं।